العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعن عبد الله بن أبي مليكة قال توفيت بنت لعثمان بن عفان بمكة فجئنا لنشهدها وحضرها ابن عمر وابن عباس فإني جالس بينهما فقال إلى آخر الحديث. عزیز طلبہ، اس روایت میں حضرت عمر فاروق امیر المومنین کی شہادت کا واقعہ آ رہا ہے. یہ ذہن میں رکھیں کہ حضرت امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک غلام جس کا نام ابو لولو مجوسی تھا، اس ابو لولو مجوسی نے، جو حضرت مغیرہ بن شعبہ کا غلام تھا، اس نے حضرت عمر کو فجر کی نماز میں خنجر مارا تھا، زخم لگایا تھا. چھ زخم حضرت عمر کو لگائے اور درمیان میں جو بھی صحابہ کرام آئے ان کو بھی اس بدبخت نے شہید کیا، اور پھر اپنے آپ کو بھی خنجر مار کر ہلاک کر لیا. حضرت عمر کے ساتھ زخم لگانے کا یہ جو واقعہ ہوا، 26 یا 27 ذی‌الحجہ سن 23 ہجری میں، کچھ دن زخمی حالت میں رہے اور پھر یکم محرم سن 23 ہجری میں ان کا انتقال ہو گیا. واقعہ ہے، حضرت عبداللہ بن ابی ملائکہ کہتے ہیں توفیت بنت لعثمان بن عفان، حضرت عثمان بن عفان کی ایک لڑکی وفات پائی بے مکہ، مکہ میں حضرت عثمان کی ایک بیٹی کی وفات کا واقعہ ہوا. حضرت عبداللہ بن ابو ملائکہ کہتے ہیں فجئنا، پس ہم آئے، لینا شادہ تاکہ ہم اس کے تجہیز تکفین میں شریک ہوں، ہم اس پر حاضر ہوں، موجود رہے وہاں اس کے کفن دفن میں. وہاں رہا ابن عمر، اور اس جنازے پر حضرت ابن عمر ابن عباس بھی حاضر ہوئے، وہ لوگ بھی اس لڑکی کے کفن دفن میں شریک ہونے موجود ہو گئے. فإني لجالس بينهما، بس میں ان دونوں کے درمیان بیٹھا ہوا تھا، ایک طرف ابن عمر تھے ایک طرف ابن عباس تھے، میں بیچ میں بیٹھا ہوا تھا. اسی موقع پر عبداللہ ابن عمر نے عمر بن عثمان سے کہا، یہ عمر بن عثمان حضرت عثمان کے بیٹے ہیں، حضرت عثمان کی بیٹی وفات پا گئی تھی، گویا حضرت عمر بن عثمان کی بہن وفات پائی، تو حضرت عبداللہ بن عمر نے عمر بن عثمان سے کہا، وہ معاجہ ہو، اور وہ ان کے سامنے ان کے رخ پہ بیٹھا ہوا تھا، آمنے سامنے تھے، اللہ تنہا نل بوکا، کیا روکتے نہیں، منع نہیں کرتے رونے سے، یعنی گھر سے رونے کی آواز آ رہی ہے، منع کرو، روکو، کیوں رو رہے ہیں وہ؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یقیناً میت کو عذاب دیا جاتا ہے اس کے گھر والوں کے اس پر رونے کے سبب سے. معقول میں یہ حدیث تفصیل سے آ چکی، کلام ہو گیا. جب حضرت ابن عمر نے یہ بات فرمائی
तो हज़रत इब्ने अब्बास जो वहाँ बैठे थे उन्होंने कहा, कद काना उमर यकूल, कि हज़रत उमर भी कहा करते थे, बाज़ा ज़ालिक, इसमें से बाज़, यानी यही तकरीबन इसी तरह की बात वो भी बयान करते थे, लेकिन बाज़ बोल दिया। इसका मतलब ये है कि आम तौर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो इरशाद है, इससे समझ में आता है कि मैयत पर बिलउमूम रोने की ममानियत है, लेकिन हज़रत उमर इस ममानियत को सिर्फ़ करीबुल मर्ग के पास आवाज़ और नौहा के साथ रोने पर महमूल करते थे, इसलिए बाज़ा ज़ालिक का, कि बिलउमूम रोने की ममानियत नहीं, बल्कि करीबुल मर्ग के पास आवाज़ से नौहा करके रोए, इसकी ममानियत है। ये बात हज़रत उमर कहते थे। थुम्मा हद्दसा, फिर उन्होंने हदीस बयान फरमाई, आगे अपना एक वाकया बयान किया। फ़काला कहते हैं, यानी हज़रत इब्ने अब्बास, सदर तो मा उमर, कि मैं उमर के साथ निकला था मक्का से, यहाँ तक कि जब हम बैदा के मकाम पर हुए, ये बैदा मक्का मदीना के दरमियान एक मकाम है, वहाँ पर जब हम पहुँचे, फ़ैज़ा हुआ बिरकबिन तहत ज़िल समरा, बस अचानक वो यानी उमर कीकर के दरख्त के साए के नीचे एक काफ़िले के साथ थे, यानी पहुंचा तो देखा कि एक कीकर के दरख्त के साए में एक काफ़िला है, आराम फरमा रहा। फ़काला, हज़रत उमर ने कहा, इज़हब जा, फ़ंज़ुर, और देख, मन हाउलाए रकब, कि ये काफ़िला वाले कौन लोग हैं। फ़नज़र तो मैंने देखा, गौर किया, फ़ैज़ा हुआ सोहेब, तो अचानक वो सोहेब निकले, यानी हज़रत सोहेब थे और उनके साथ और दूसरे लोग भी थे, हज़रत सोहेब हज़रत उमर के ख़ास दोस्त थे। काला कहते हैं रावी, पस मैंने उनको यानी हज़रत उमर को ख़बर दी, तो उन्हें कहा उदो, उसे बुला ला। फ़रजात वला सोहेब, तो मैं वापस सोहेब के पास आया। फ़कुल दौर का इरतहिल, चलिए, फलहक अमीरुल मोमिनीन, और अमीरुल मोमिनीन उमर से मुलाकात फरमाई। फलम्मा उसीबा उमर, ये वाकया था जो ख़त्म हो गया, गोया दो वाकया बयान किया, एक उस्मान की बेटी के वफात का, दूसरा वाकया मकाम बैदा में हज़रत सोहेब की मुलाकात का। फिर बाद में चल करके, जैसा कि अभी बताया गया था, कि हज़रत उमर को 27 हिजरी में 26 या 27 ज़िलहिज्जा को फजर की नमाज के वक्त अबू लुलू मजूसी ने खंजर मार के ज़ख्मी किया था, उसी को कह रहे। फिर जब हज़रत उमर उसीबा हादसे के शिकार हुए, मुसीबत ज़दा, यानी जब उनको खंजर मारा गया, तो चूँकि हज़रत सोहेब हज़रत उमर के बहुत ख़ास दोस्त थे, लिहाजा दोस्त को मुसीबत में ज़ख्मी हालत में देखा, दाखला तो वो आए, दाखिल हुए सोहेब, यब की रोते हुए आए, इनके हाल को देख कर के रोना शुरू कर दिया। यकूल, रोते हुए वो कह रहे थे, वाह खा, हाय मेरे भाई, वाह साहिबा, हाय मेरे अमीर, हाय मेरे आका, हाय मेरे साथी। फ़काल उमर, तो ये जो हाय वाय करना शुरू किया, उस वक्त हज़रत उमर ने कहा, ऐ सोहेब, अ तबकी अलैया, कि आप मेरे ऊपर रोते हो। वक़द क़ाल रसूलल्लाह, जबकि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मैयत को यकीनन अज़ाब दिया जाता है उसके घर वालों के बाज़ रोने की वजह से, उस पर बाज़ रोना यानी जब बोका नौहा की शक्ल इख्तियार कर जाए, खूब ज़ोर ज़ोर सर के चिल्ला करके चीख करके रोए, तो मैयत के घर वालों के बाज़ रोने की वजह से उस पर उसको अज़ाब दिया जाता है। फ़काला इब्न अब्बास,
फिर हज़रत इब्न अब्बास ने कहा, फलम्मा माता उमर, ये एक वाक़या था और जो ख़त्म हो गया। बाद में चल के जब एक मुहर्रम सन 23 हिजरी में हज़रत उमर वफात पा गए, कहते हैं इब्न अब्बास के, फिर जब उमर वफात पा गए, ज़कर तो ज़ालिका ले आयशा, तो इस बात को मैंने आयशा से बयान किया कि हज़रत उमर ऐसे ऐसे बोलते थे। फ़कालत तो आयशा ने कहा, अल्लाह उमर पर रहम करे, ला ऐसा नहीं है, वल्ला कसम अल्लाह की, मा हद्दस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बयान नहीं फरमाई कि मैयत को अजाब दिया जाता उसके घर वालों के उस पर रोने की वजह से। हज़रत आयशा, हज़रत उमर या हज़रत इबन उमर की जो बयान करदा हदीस थी उसका इनकार नहीं कर रही है, बल्कि उसके मफहूम मतलब में इख्तलाफ कर रही है। ये बात ध्यान में रखें कि हुजूर का ये इरशाद है कि मैयत को उसके घर वालों की वजह से उस पर अजाब दिया जाता, इसका ये मतलब नहीं है कि घर वाले रोए तो उस पर मैयत को अजाब हुआ। मफहूम और मतलब में इख्तलाफ करके कह रही है, वलाकिन इन्नल्लाह, लेकिन बिलाशुबा अल्लाह काफिर के अजाब को बढ़ाता है, यानी मैयत को अजाब होता है उसके कुफ्र की वजह से होता है, ना कि घर वालों के रोने की वजह से। हाँ, अगर वो मैयत काफिर था तो उसको तो अजाब हो ही रहा था, घर वाले और उस पर रो रहे तो अजाब में इजाफा हो जाता, लेकिन अल्लाह पाक इजाफा फरमाता है काफिर के अजाब को उसके घर वालों के उस पर रोने की वजह से। वकालत आयशा, और दलील में हज़रत आयशा ने कुरान की यह आयत नकल फरमाई। हज़रत आयशा ने फरमाया, हसबुकुमुल कुरान, तुम्हारे लिए कुरान काफ़ी है। इसे मालूम ये हुआ कि अगर हदीस का ही मफहूम है तो हदीस और कुरान की आयत में अगर तारुज है या तत्बीक की कोई शक्ल नहीं है तो ऐसी सूरत में हदीस को छोड़ के और कुरान को इख्तियार करेंगे, और जहाँ तक हो सके तत्बीक दे देंगे, जैसे कि इस आयत का मतलब था कि मैयत के घर वालों के रोने की वजह से अजाब होता, और कुरान कहता है वला तज़िरु वाज़िरतुन विज़्रा उख़्रा, कि कोई गुनाहगार दूसरे के गुनाह के बोझ को नहीं उठाएगा, यानी कोई करे और भरे, कोई ऐसा इस्लाम में नहीं है जिसने जो गुनाह किया उसका बोझ उसी को उठाएगा, किसी के गुनाह का बोझ कोई दूसरा नहीं उठा पाएगा। अब हदीस में और कुरान की शायद में तारुस तमाकुल में भी तत्बीक दे दी गई कि कुरान का ऐलान तो साफ है कि जिसने गुनाह किया उसकी सज़ा उसी को भुगतनी होगी, दूसरा कोई उसके गुनाह के बोझ को नहीं उठाएगा। अब हदीस में जो कहा गया था कि मैयत के घर वालों के रोने की वजह अजाब होता है तो उसकी तवजीह की गई थी, यानी जबकि रोने की उसने वसीयत की हो या मालूम था और फिर भी मना नहीं किया था तो ऐसी सूरत में, और नहीं तो एक तत्बीक यहाँ पर दे दी गई, जैसे कि हज़रत आयशा ने कहा कि रोने पर अजाब नहीं होता, अजाब तो मैयत के कुफ्र की वजह से होता है, हाँ घर वाले रोते हैं तो रोने से अजाब में इजाफा हो जाता है। तो हज़रत आयशा ने कहा कि तुम्हारे लिए कुरान काफ़ी है कि कोई गुनाह से बोझल दूसरे के गुनाह के बोझल को नहीं उठाएगा। क़ाल इब्न अब्बास, इब्न अब्बास ने फरमाया, इन ज़ालिक, इस वक्त या इस पर, यानी मतलब ये है कि करीब करीब यही मफहूम इब्न अब्बास ने भी लिया। हज़रत इब्न अब्बास ने हज़रत आयशा से इत्तेफाक़ किया कि मतलब यही है इस पर का, यानी करीब करीब इसी तरह की बात फरमाई, वल्लाहि कसम अल्लाह की हुआ आज़हका व अबका, कि वही अल्लाह है जिसने हंसाया जिसने रुलाया। आले इब्न अबी मुलैका, इब्न अबी मुलैका जो रावी थे हदीस के, वो फरमाते हैं, फ़मा क़ाल इब्न उमर शई, कि जब ये बात हज़रत इब्न उमर के सामने आई तो उन्होंने ये सुन कर के कुछ भी नहीं बयान किया। इसका मतलब ये है कि सुकूती तौर पर उन्होंने हज़रत आयशा की बात को मान लिया, और ये जो इख्तलाफ था मफहूम में तो उसको भी एक तरह से खामोश होकर के कबूल फरमा लिया। वल्लाहु आलम बिस्सवाब। ये पूरी रिवायत थी जिसका मफहूम था, और उस रिवायत में जो वाक़या था तफसील से सब बयान कर दिया, जो तारुज था वो सारी बातें ख़त्म हो गई।
खुलासा ये कि हज़रत आयशा हदीस का इनकार नहीं कर रही बल्कि हदीस के मफहूम मुतय्यन करने में हज़रत इब्ने उमर से इख्तलाफ कर रहे हैं। हज़रत इब्ने उमर हदीस का मतलब ये ले रहे थे कि घर वालों के रोने से मैयत को अजाब होता। हज़रत आयशा ताजुब करके फरमाती है कि ऐसा कैसे हो सकता जबकि कुरान की सरी आयत है, तो मतलब ये होगा कि लोग रोए और उनके रोने से मैयत को कब्र में अजाब हो, ये उस सूरत में है जबकि वो मैयत काफिर है और कुफ्र की वजह से उसको अजाब हो रहा, न कि उसके रोने की वजह से। हाँ, रोने की वजह से उसके अजाब में इजाफा हो जा रहा है। आगे की रिवायत बयान की जा रही, हज़रत आयशा कहती हैं कि जब इबन हारसा और जाफ़र और इबन रवाहा के कत्ल की ख़बर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँची, इनके कत्ल का वाक़ ग़ज़वे मौता में हुआ था, उस मौके पर ये सहाबा शरीक थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में थे, मस्जिद नबवी से मुजाती तौर पर जंग मूता के सारे नक्शा को देख रहे थे और फिर जिब्रील अमीन ने इनके शहीद होने की खबर पहुंचाई और आपने देख लिया खुद सारा मंज़र, तो उस वक्त आप बड़े गमगीन हुए। कहते हैं कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास इब्ने हारसा जाफ़र इब्ने रवाहा के कत्ल की खबर पहुंची, जलसा तो आप बैठ गए यानी मस्जिद नबी में तशरीफ़ फरमा हुए ताज़ियत के तौर पर। यौरफ़ फील हुज़्न, कहते आप में गम पहचाना जा रहा था। हज़रत आयशा कह रही है कि आपके चेहरे से गम के आसार नज़र आ रहे थे, आप बड़े रंजीदा बड़े गमज़दा नज़र आ रहे थे। वना अंजरो मिन साइर अलबाब, और मैं हुजूर को देख रही थी दरवाज़े के सुराख से, दरवाज़े में सुराख और दरार होता है उसको साइर बोलते हैं। माने बताया तानी मुराद ले रही शक अलबाब यानी दरवाज़े के शगाफ दरार से मैं हुजूर को देख रही थी। मैं हुजरे में थी, हुजूर मस्जिद में थे और दरवाजे के दरार और सुराख से मैं उन्हें देख रही थी। फ़ाताहु रजुल, के पास अचानक एक आदमी हुजूर के पास आया और वो कहने लगा कि हज़रत जाफ़र की औरतें हैं वो ऐसा वैसा कर रही हैं, इन्होंने साथ जाफ़र वज़ा करा, और उस आदमी ने उन औरतों के रोने का तस्करा किया। फ़ामरा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को हुक्म दिया कि वो उन औरतों को मना कर दे, अन्ना उन औरतों को रोक दें। फ़ज़ाबा, पस वो आदमी गया। फुम आता सानिया, फिर दोबारा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, कहने लगा लम युते ना हो कि वो औरतें इसका कहा नहीं मान रहे यानी वो रोने से बाज नहीं आ रही है, वो इताद नहीं कर रही इसकी यानी इसकी बात नहीं मान रही। फ़कालत, हुजूर ने कहा इनहा हुन्ना कि उनको रोक दो। इनहा ये नहा यानी से अम्र का सेगा है, इनहा हुन्ना कि उनको रोक दो मना कर दो, नहा यनहा से अम्र का सेगा इनहा जैसे इनहा हुन्ना के इनको मना कर दो, इनहा नहा यनहा से अम्र का सेगा कि इनको मना कर दो रोक दो। फाताहु सालिसा, फिर वो तीसरी बार आया। फ़काल, और कहने लगा वल्ला कसम अल्लाह की वो औरतें हम पर गालिब आई, ये गलब नहन गलब नाना या रसूल अल्लाह के रसूल, वो हम पर गालिब आ गई यानी वो बात मान ही नहीं रहे, रोने से बाज नहीं आ रहे। फ़ज़ामत अन्ना हुक्काल, तो हज़रत आयशा ने गुमान किया यानी सराहतन बात सुनी नहीं, हज़रत आयशा का ख्याल हो रहा है, इसलिए अमानत दयानत के तौर पर जिस तरह की कैफियत थी वही बयान करे। फ़कालत नहीं कह रहे, फ़ज़ामत, बस हज़रत आयशा ने यह गुमान किया ख्याल किया कि शायद हुजूर ने यह बात इरशाद फरमाई कि फ़हसूफ़ी अफवाह इन तुराब, क्यों औरतों के मुंह में मिट्टी डाल दो यानी सख्ती के साथ मना करो कि वो आवाज़ से रो चिल्ला रही हैं।
बताया जा चुका है कि रोना ये फितरी तकाजा है, लेकिन गम के इजहार में शरीयत के ख़िलाफ़ करना ये दुरुस्त नहीं, यानी खूब ज़ोर ज़ोर से रोना चिल्लाना मातम करना नौहा करना ये दुरुस्त नहीं। इसलिए हुजूर नाराज़गी में फरमाए कि उन औरतों के मुंह में मिट्टी डाल दो। फ़कुल तो हज़रत आयशा कह रही कि मैं कहने लगी, यानी अपने दिल दिल में, उसको नहीं बोला बल्कि दिल दिल में कहने लगी, अरगम अल्लाह अनफका कि अल्लाह तेरी नाक को खाक आलूद करे, यानी वो आदमी जो बार बार हुजूर को आके बता रहा था उसके बारे में हज़रत आयशा कह रही कि मैंने दिल दिल में कहने शुरू किया कि अल्लाह तेरी नाक खाक आलूदा करे, लम तफ़अल मा अमरका रसूलल्लाह, कि तूने किया नहीं वो जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुझको हुक्म दिया, यानी जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुमसे करवाना चाह रहे हैं कि उन औरतों को रोक दो बाद रखो, तुम तो उसको रोक नहीं पा रहे हो। और लम ततरुक रसूलल्लाह, छोड़ भी नहीं रहे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिनल आना आना से, यानी रंज पहुँचाने से, बाज नहीं आ रहे आना रंज पहुँचाने वो कहते हैं, यानी तुम तो इस पर कादिर भी नहीं हो कि हुजूर के हुक्म को मनवा लो, उन औरतों को रोक दो, और इससे ही बाज नहीं आ रहे हो कि बार बार हुजूर को आकर के शिकायत भी कर रहे हो, हुजूर को आके बता भी रहे हो, जिसकी वजह से हुजूर को बार बार शिकायत की वजह से गम और रंज पहुँच रहा है, या तो उनसे मनवाओ या ये कि बार बार हुजूर से शिकायत ना करो। ये पूरी हदीस थी जिससे मालूम हो रहा है कि अपनों की मौत पर सदमा होता है, गम होता है, लेकिन हाँ उस गम के इजहार में आवाज़ बुलंद करना, ज़ोर से चीखना चिल्लाना, मैयत पर खिलाफ शरा रोना नौहा करना शरीयत में मना है, रोने वालों को रोकना चाहिए, जैसा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को भेज करके और रोने से मना फरमाया था कि उन औरतों को रोक दो, मना फरमा दो। वआखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम। لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.